ये मेरा मिनी टेबल फैन है विथ बैटरी बैकअप। अगर मैं इसे रख के किसी एक सर्टेन एंगल में रख के इसे छोड़ दूंगा तो ये आराम से अपना चलते रहेगा और धीरे धीरे हवा देते रहेगा। ये देखो, और अब इसके अंदर का बैटरी बैकअप ये वाला है कि इसमें मैंने पहले मैच बॉक्स लिया है, फिर इसमें मैंने 2 फोम के छोटे छोटे पीसेस डाले और बीच में एक बैटरी डाला और यहाँ से मैंने सेफ्टी के लिए यहाँ पे 2 सेलो टेप डाल दिए। और जब मैं इसे कनेक्ट करूँगा तो मैं ये वायर को मैं माइनस पॉइंट पे डालूँगा और ये वायर को मैं प्लस पॉइंट पे डाल के ऐसे ही छोड़ दूँगा, वो भी एक सर्टेन एंगल में, ताकि ये चलना चालू कर जाएगा। इसे वापस दिखाता हूँ मैं। तो ये रहा प्लस पॉइंट और ये वाला पॉइंट माइनस। ये देखो, और ये एज एक बुलेट गन की तरह भी काम करता है, क्योंकि मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला ऐसे, इसमें मैंने ऐसे रखा और इसमें मैं ऐसे जैसे ही डालूँगा ये हिलना चालू कर जाएगा। ये देखो।